welcome back to our channel Cast2। जैसे गाइस आप देख सकते हैं मैं साइड इंडिकेटर लाइट जला रहा हूँ बट कोई बीप नहीं बज रही है। और इसमें जो है कि मीटर से रिलेटेड दिक्कत प्रॉब्लमें होती हैं। अब आप सुनिए। जैसे कि आपने गाइस देखा कि आपने बीप नहीं बज रही और इसके साथ में मैं मीटर का ये पैनल खोलने वाला हूँ। डोर ओपन पे लाइट और इंडिकेटर होंडा अमेज है ये। और इसमें एक आपको साइड जैसे ही आप सिग्नल देते हो वैसे ही आपको एक बीप सुनाई देती है। डोर ओपन करते ही एक बीप सुनाई देती है। अगर आप कार ड्राइव कर रहे हो और सीट बेल्ट आपने नहीं लगाई है तब भी आपको एक बीप सुनाई देती है। वही इस कार में दिखाई नहीं दे रहा। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि अभी मैं मीटर खोलने जा रहा हूँ और अब गाइस इसको खोलने के बाद ही आपको ये सब चीज़ दिखाई देगी रिपेयरिंग करते हुए कैसे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसे गाड़ी से अलग कर दिया है। ये हमने मीटर आयरन सोल्डर ये आपका मीटर रिमूव कर दिया गया है। तो हम दिखाएंगे आपको कि आप घर में या वर्कशॉप में भी इस टूल की मदद से कैसे वहाँ पे कैसे इन चीज़ों को रिपेयर कर सकते हैं। आपको बहुत फ़ायदेमंद होने वाली हैं ये चीज़ें। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। हमने इसे रिपेयर करना देख रहे हैं। आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि ये ओपन किया जा रहा है और ये तो आप लोग कंटिन्यू देखते हैं ताकि हम आपके वो कुछ बातें डिस्कस कर सकें। अब देखिए गाइस क्या क्या काम हम कर सकते हैं। या तो मीटर ओपन यहाँ पे आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसको मीटर से चेक किया जा रहा है और सिर्फ इसमें दो की डी और साइड इंडिकेटर लाइट जैसे कि आपको पता ही है हम इस मीटर को खोलना है। तो व्हाट इज द प्रॉब्लम ऑफ द कार। तो भाई ये इसका बीप सेंसर हमारा वर्क नहीं कर रहा है और इसमें शायद हम आपकी मीटर की वोल्टेज नहीं दिखा पाए। गाइस होंडा अमेज का मीटर है। इससे आपको बोरिंग भी करना पड़ेगा और ये आपको
फ्लैप कार्ड, जा रहा है वो अटैच किया जा रहा है। अब आप नेक्स्ट जैसे जैसे आप रिपेयरिंग करते रहेंगे ये वीडियो आप लाइक देखते हैं। अगर आपको लगता है कि हमारी वीडियो अच्छी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और बस मैं यही कहना चाहूँगा आप इसमें देखते रहे ताकि आपको नई नई वीडियो और ये आपको मीटर रिपेयरिंग वीडियो दिखाई जा रही है। मीटर रिपेयरिंग मोबाइल हो रहा है। ये चीज़ें जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और मीटर का जो हजर्ड होता है, जो बीप साउंड, जिसे हम बीप साउंड जो कहते हैं कि बीप साउंड होता है, सीट बेल्ट से रिलेटेड, डोर आपका सीट बेल्ट से रिलेटेड। सीट बेल्ट जब आप लगाते हैं, सीट बेल्ट नहीं लगाई आपने, बीप में गाड़ी में बैठ गए तो आपको लगता है कि बीप सुनाई देती है, जिससे आपको पता चलता है कि आपने सीट बेल्ट नहीं लगाई। वही साउंड इस गाड़ी में नहीं सुनाई दे रहा, तो आपको उसी से रिलेटेड ये रिपेयर वर्क किया जा रहा है। और अभी हम सारे पार्ट्स को रीअटैच कर रहे हैं और फिर इसे फिक्स करेंगे। तो आप पूरी वीडियो देखिए कैसे मेरे राइट कैसे रिपेयर हुआ है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं ये रिपेयर होकर तैयार भी हो रहा है और इसकी जो टेस्टिंग होगी वो गाड़ी के लगाने पे ही पता चल पाएगा। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने इसे कर दिया है और अपने मल्टीमीटर से वर्क कर दिया है। तो जैसे कि हमें उम्मीद है कि ये सक्सेसफुल होएगा। अब हम इसे लगाने जा रहे हैं। आपको ये दिखाई दे रहा है डैशबोर्ड पे दिखाई दे रहा है। हम इसे फिक्स कर रहे हैं। हमने मीटर को अटैच किया और अभी आपको एक बीप सुनाई देगी। अब जो कि हमें एक सिग्नल नहीं दिखाई दे रहा था, डोर ओपन, सीट बेल्ट, डोर ओपन का, सीट बेल्ट का और जैसे कि साइड इंडिकेटर का, जिससे कि आप देख पा रहे हैं ऑन कर। आवाज़ आ रही है, ये चेक करो सर। ये आपका इंडिकेटर आवाज़ भी आ रही है। इधर थोड़ा सा ये चेक कर लो, ये आपका ये आ गया, ठीक है। अभी आवाज़ आनी शुरू हो गई गाइस। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये आपका साइड इंडिकेटर, हमें इंडिकेटर चलाया, डोर ओपन किया और आपका ये स्विच ऑफ करके एक बार डोर ओपन किया, चाबी लगी हुई है आपकी बीप भी सुनाई दे रही है। और ये बीप नहीं आ रही थी और इंडिकेटर पे जैसे आप देख रहे हैं अब हमारा मिशन एंड सक्सेस। और थैंक्स फॉर ये साइड इंडिकेटर चला रहा है, इसी के साथ में आवाज़ आती हुई नज़र आ रही है। आवाज़ आ रही है। तो जैसा कि देखा आपने आवाज़ आ रही है, हमारा मीटर इसका सक्सेस हो गया है। तो
थैंक्स Right. थैंक्स फॉर यू वाचिंग No, sir. बाकी की वीडियो भी आप देख सकते हैं बाय बाय Thanks for watching. Bye bye.